हेलो गाइस, आज जा रहे हैं चिड़ी को घोंसला में उसको बच्चा देखने जा रहे हैं गाइस। अब चलते हैं उसको बच्चा देखने के लिए। उस पे चढ़ गए हैं गाइस, चलते हैं और चिड़ी को बच्चा को देखने के लिए चलते हैं गाइस। देख सकते हैं सनी सुंदर तो मेरा भाई जा रहा है। अब चलते हैं, देखते हैं गाइस चिड़ी को बच्चा मिलता है। उस बात पर एक बच्चा घोंसला बनाया है। हम जा रहे हैं उसको देखने के लिए और चलते हैं, देखते हैं उसको मिलता है नहीं मिलता है। चलते देखते हैं। सब आ चुके हैं। देखते नीचे क्या है गाइस। नीचे बहुत नीचे हूँ गाइस, आप देख सकते हैं। खतरा महसूस हो रहा है, मुझे बहुत खतरनाक लग रहा है। मेरा भाई सब जा रहा है, हम देख सकते हैं गाइस। जा रहे हैं, इतना कचरा है तो भी जा रहे हैं गाइस, वीडियो बनाने खातिर, लेकिन जा रहे हैं। देख सकते हैं गाइस, स्टैंड पे चले यहाँ पर गाइस जा रहे हैं। आप पहुँचने लगते थार खराब है यहाँ पर गाइस। देख सकते हैं कितना जंगल है गाइस, बहुत जंगल। देख सकते हैं कितना जंगल, कितना बड़ा जंगल है। जा रहे हैं, मेरा तीनों भाई जा रहे हैं गाइस।